वेलकम टू न्यू वीडियो। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि अगर आप लोग की बाइक के डिस्क ब्रेक में जो है आवाज़ बहुत तेज़ आती है, लगाने में ब्रेक लगाने में बहुत गंदी सी आवाज़ आती है, मतलब इरिटेशन होती है ये आवाज़ सुन के आप लोगों को। तो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि इसका सोल्यूशन क्या है और इसमें प्रॉब्लम क्या होती है, जिससे कि हमारा जो ये डिस्क ब्रेक है ये बहुत ज़्यादा नॉइज़ करने लगता है। तो प्लीज़ वीडियो में एंड तक वीडियो चले, वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना। चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सो गाइस, सबसे पहले मैं आप लोग बता दूँ, डिस्क ब्रेक में जो ये प्लेट होती है हमारी, अगर इसमें पानी रहता है, अगर जैसे पानी रहता है, सबसे पहला टिप बता रहा हूँ कि इसको कैसे सॉल्व करना है। तो अगर इसमें पानी रहता है तो कुछ दिन बाद होता क्या है कि पानी जो है इसमें मतलब रस्ट के रूप में बन जाता है, जो कि जब हम ब्रेक लगाते हैं तो वो घिसने लगता है, जो कि आवाज़ करता है। तो या फिर पानी जब लगा होता है तब भी आप लोगों का डिस्क ब्रेक आवाज़ करता है। तो हमेशा देखना कि अगर पानी लगाओ आपकी डिस्क में तो अच्छे से पहले पहले कपड़े से पोंछो, और अपनी बाइक में हमेशा एक कपड़ा रखो कॉटन का, जिससे कि आप लोग अपनी डिस्क जो है हमेशा पोंछ सको, क्योंकि यार वो रस्ट के लिए बहुत जल्दी बन जाता है और हमारा ब्रेक ख़राब हो जाता है। तो सेकंड चीज़ जो है, जैसे कि हमारे बाइक के ब्रेक में आवाज़ आती है, वो आता है ब्रेक पैड। ये जो ब्रेक पैड होते हैं यहाँ पे डिस्क ब्रेक में, जब इसमें मेटल जो होता है वो थोड़ा निकल आता है या फिर घिस जाते हैं, तो जब उससे टकराते हैं तो ये जो है बहुत गंदी सी आवाज़ करते हैं दोनों टकरा के, जिससे कि हमारे ये दोनों चीज़ें घिसने लगती हैं, और जो घिसने की आवाज़ होती है वो आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा गंदी आती है। तो आप लोग हमेशा देखो कि आप लोग ब्रेक पैड जो हैं वो टाइमली चेंज कराओ, इससे आप लोग के ब्रेक में आवाज़ नहीं आएगी। तो जो थर्ड एंड लास्ट चीज़ आती है वो आती है कि अगर आपका जो ये टायर है इसमें अच्छे से मतलब एलॉय जो है इसका, और ये जो है ये अच्छे से फिट नहीं है, मतलब उल्टा सीधा घूमता है, थोड़ा ढीला है या फिर कुछ भी है, या फिर मड लगी है इस डिस्क ब्रेक में, तो आप लोग उसको पहली बात तो आप लोग इसको हमेशा क्लीन करते रहा करिए, मतलब हर दिन इसको पहले क्लीन करिए अगर आपके में आवाज़ आ रही है। और ऑयल वगैरह मत लगाइएगा, सर्फ वगैरह से क्लीन मत करिए, क्योंकि जो है चिकना हो जाएगा, आप लोग को ब्रेक आने में दिक्कत होगी। तो अपने टायर की एडजस्टमेंट जो है वो जाके चेक करवाओ, क्योंकि डिस्क कभी कभी जो होता है बहुत अजीब सी घूमती है, सर्कुलर अच्छे से नहीं घूम पाती है, जाम हो जाती है तो भी आवाज़ करता है हमारा टायर। तो ये तीन तीन चीज़ें हमेशा फॉलो करना, और वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब करना मत भूलना। चलिए आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।